السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقال الله تبارك وتعالى في قرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا رب ہے اور اسی طرح اس کے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام۔ حمد و ثنا کے بعد میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں، آج ہم جس عنوان کے تحت قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ باتیں سننے والے ہیں وہ ہیں علم کی فضیلت اور ضرورت۔ علم کے تعلق سے انشاءاللہ کچھ اہم باتیں آج آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلے اگر ہم دیکھتے ہیں ابن ماجہ کی روایت، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم۔ ترجمہ کیا ہے اس کا؟ علم کا حاصل کرنا، علم کا طلب کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ تو یاد رکھو، آج علم کی بات جب بھی آتی ہے، علم سیکھنا، علم سکھانا، تو ہمارے ذہنوں میں دو خیالات آتے ہیں۔ ایک، کیا ہمارے بچوں کو دینی علم سکھائیں یا ہمارے بچوں کو دنیاوی علم سکھائیں؟ یعنی ہم لوگوں نے بانٹ کے رکھ دیا ہے کہ دینی علم الگ ہے اور دنیاوی علم الگ ہے۔ اب دین کا علم اگر پڑھنا ہے تو مدرسہ جانا پڑے گا، اور دنیاوی علم اگر پڑھنا ہے تو اس کے لیے پھر سکول اور کالج اور کانوینٹ، اس طرح یہ جائن کرنا پڑے گا۔ تو ہم سوچتے ہیں کہ نہیں بھائی، آج حالت کیسی ہے کہ دیکھیے، سب سے پہلے یہ بھی یاد رکھیں کہ ہمارا دین، دین اور دنیا میں فرق نہیں کیا، فرق ہم لوگوں نے کیا۔ دین الگ ہے، دنیا الگ ہے، یہ ہمارا دین فرق نہیں کیا، ہمارا اسلام میں یہ فرق نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرق نہیں کیا کہ دین ہے یا دیندار ہے تو آپ اس طرف چلے جاؤ، آپ دنیا حاصل کرنا چاہتے ہیں دنیا دار ہے تو آپ اس طرح چلے جاؤ، یہ فرق ہم لوگوں نے کیا۔ اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مسجد کا مسلمان الگ نظر آتا ہے، بازار کا مسلمان الگ نظر آتا ہے۔ وہی ایک ہی آدمی جب مسجد میں آتا ہے تو الگ نظر آتا ہے، وہی آدمی جب بازار جاتا ہے تو الگ نظر آتا ہے۔ مسجد میں آئے تو جھوٹ نہیں بولے گا، مسجد میں آئے تو کیا ہے، غیبت نہیں کرے گا، مسجد میں آئے تو چوری نہیں کرے گا، مسجد میں آئے تو کیا ہے، ایک دم دیندار، ذکر، اذکار، داڑھی، ٹوپی، یہ سب چیزیں نظر آتی ہیں۔ پھر اسی طرح اگر وہی آدمی اب مسجد چھوڑ کے باہر نکلا، دکان میں گیا، کاروبار کر رہا ہے یا جاب کر رہا ہے یا گھر پہنچا، تو پھر وہ آدمی نہیں نظر آتا جو ابھی مسجد میں تھا، وہ اخلاق نہیں نظر آتے جو ابھی مسجد میں تھے۔ اب دکان گیا تو وہاں پر جھوٹ بھی بولے گا، دھوکہ بھی دے گا، ظلم بھی کرے گا، چوری کرے گا، ہر چیز کرے گا، کیونکہ نہیں بھائی، دین الگ چیز ہے، دنیا الگ چیز ہے۔ اس لیے بولتے نا، نہیں ہم دنیا، یہ دنیا ہے بھائی۔ بہت سارے لوگ کئی چیزوں میں جب ہم منع کرتے ہیں، بھائی یہ نہیں کرنا، ایسا نہیں کرنا، ارے کیا جی، یہ تو دنیا ہے، دنیا میں آئے تو کچھ خوشیاں بھی حاصل کرنا پڑتا نا، یہ دنیا کی چیزیں ہیں، اب ہم اب نہیں کریں گے تو کب کریں گے؟ تو اس لیے لوگوں نے الگ الگ کیا۔ اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اب بچوں کو پڑھانے کا بھی معاملہ آیا تو سب سے پہلے ماں باپ کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ کیا کریں بھائی، اگر پیسے ہیں تو ہم بہترین کیا ہے، اسکول میں پڑھائیں گے، پرائیویٹ اسکول میں پڑھائیں گے، کانوینٹ اسکول میں پڑھائیں گے، پھر کیا ہے، اس کے لیے ہزاروں نے لاکھوں روپے خرچ کریں گے، ہمارا بچہ ایک بہترین کیا ہے، علم والا بنے، چاہے وہ انجینئر بنے یا ڈاکٹر بنے، اس طرح خواہش ہوتی ہے، تو اب اس کو اس طرف لگا دیتے ہیں۔ اب دوسری طرف
जो लोग गरीब होते हैं या ले तो कुछ लोगों के अंदर जज्बा होता है, नहीं भाई हमारे बच्चे को हम आलिम बनाना चाहते हैं, हम हमारे बच्चे को हाफिज बनाना चाहते हैं। कभी यूट्यूब की तकरीरें वगैरह किसी की देख लेते हैं तो दिल में ख्याल आता है कि हाँ हमारे बच्चों को भी इस तरह हम बनाएं, इस तरह ख्वाहिश होती है, तो आप वो लेके जाके मदरसे में डाल देते हैं। तो आप मदरसों की, सब जगह की बात नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अक्सरियत मदरसों की हालत ये है कि जब वो मदरसे में चले जाता है बच्चा, तो अब उसको वो मदरसे की और मदरसे के किताबों के अलावा कोई दूसरा इल्म ही उसके पास नहीं होता। वो मदरसे से फारिग होता है तो अब उसके लिए क्या रह जाता है कि या तो मस्जिद में इमामत करें या मुअज्जिन बने, या मदरसे में क्या है पढ़ाने वाला बने, टीचर बने, उस्ताद बने। उसके अलावा उसको दुनिया का कोई इल्म नहीं रहता, वो दुनिया का कोई दूसरा काम कर ही नहीं सकता, और अगर बस स्टैंड में ठहरा तो वो बस का बोर्ड भी नहीं पढ़ सकता। इसी हालत है आज। अब हम क्या करें? इसीलिए अक्सर लोग आज सोचते हैं कि कुछ भी हो जाए भाई मदरसे को नहीं भेजना, अक्सरियत की सोच। क्यों? हाँ, हालत वैसी है, वैसी बना के रख दिए मदरसों की हालत है अक्सर जगह के। सबसे ज्यादा फिर अखलाकी एतबार से बिगड़ते भी हैं तो अक्सर लोग वहीं से बिगड़ते हैं, क्योंकि आज मदरसे हो या कॉलेज हो या स्कूल हो, जो तालीम दी जाती है वो सिर्फ किताबी तालीम दी जाती है, वहां पर अखलाकियात नहीं सिखाए जाते, वहां पर क्या है जिंदगी गुजारने का तरीका नहीं सिखाया जाता। असल इल्म जो जरूरत है इंसान को, उसके दुनिया में भी उसके लिए फायदेमंद हो और उसकी आखिरत के लिए भी फायदेमंद हो, वो तालीम, वो इल्म ना कॉलेज से मिलता है ना अक्सर मदरसों से मिलता है। अल्लाह के लिए गौर करना। सिर्फ क्या है भाई, हाफिज बनाना है, ठीक है, इसे मार मार के हाफिज बनाओ। ऐसे भी हालात हम न्यूज में देखते हैं कि अब उन बच्चों के ऊपर ऐसा जुल्म किया जाता, ऐसा तशद्दुद किया जाता, बेचारे अक्सर जाते भी है तो यतीम बच्चे, हाँ गरीब बच्चे, हाँ माँ नहीं है, किसी का बाप नहीं है, अब उनको लेके जाओ भाई, चलो इसका कुछ भी नहीं है तो यतीम बच्चा है बोल के उसको मदरसे में फेंक दो, बस अगर कुछ है तो नहीं भाई अब इसको स्कूल में फेंक दो। अब जो स्कूल में चले गया उसको जनाजे की नमाज पढ़ने नहीं आता, माँ मरी तो क्या दुआ पढ़ना उसको नहीं मालूम है, वो डॉक्टर बन के आया, उसको कलमे का तर्जुमा नहीं मालूम, वो इंजीनियर बन के आया, एक तरफ ये नुकसान। अब इधर मदरसे में चले गया तो अब उसके लिए क्या है दुनिया की कोई चीज नहीं है, या तो करे तो दो ही काम, या तो मुअज्जिन बनेगा या मदरसे में पढ़ाने वाला बनेगा या इमामत करेगा। अब वो इमामों की भी कोई इज्जत नहीं आज हमारे माशरे में। अरे क्या जी मल साहब, वो 4,000, 5,000, 6,000 की नौकरी में चलो करो, ऐसे इससे ज्यादा तुम्हारे को क्या देने का है, तुम करते क्या काम, इस तरह उनकी बेइज्जती की जाती। अब ये सोच के नहीं भैया करे तो क्या करे, अल्लाह के लिए गौर करना, ये गलती हमसे हो रही है, ये गलती हमसे हो रही। दीन और दुनिया में फर्क अल्लाह ने या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताया कि आप दुनियादार बनो तो ऐसे बनो, आप दीनदार बनो तो ऐसे बनो, नहीं। एक मुसलमान को दीन का भी इल्म हासिल करना जितना जरूरी है, उतना दुनिया का इल्म भी हासिल करना जरूरी है। ये दुनिया का इल्म, ये फन है, ये इस दुनिया में जिंदगी गुजारने के लिए काम आता है, तो फिर उसके साथ साथ क्या है वो अच्छाई, अच्छे अखलाक वाला भी उसे बनाए, अच्छा ये माशरे के लिए एक अच्छा इंसान भी बनाए, फिर इसी तरह दीन भी उसको हासिल हो तो वो हलाल और हराम की तमीज़ कर पाए, वो जो भी नौकरी करता, जो भी जॉब करता, वहाँ पर अल्लाह का डर रखते हुए अच्छा काम करने वाला बने। वरना ऐसा होता है कि आज नहीं डिग्री पढ़ो, हमारे बच्चों को दुनियावी तालीम दिलाओ, अच्छे से अच्छे लाखों खर्च करके पढ़ाओ पढ़ाओ। आज दुनिया में सबसे बड़े घोटाले करने वाले, बड़े बड़े जराइम करने वाले अगर कोई है तो वही कॉलेज से निकले हुए, डिग्रियां हासिल किए हुए लोग ही होते हैं। सबसे बड़े बड़े गुनाह, जैसा कि बैंकों को लूट के चले जा रहे, भाग जा रहे, और ऐसे बहुत सारे बड़े बड़े जराइम करते हैं, ये कौन होते हैं? पढ़े लिखे लोग ही होते हैं। तो अच्छा, इनके पास इल्म है ना फिर कॉलेज का, इनके पास डिग्रियां हैं ना, तो फिर ये क्यों गलत काम कर रहे हैं, ये क्यों गुनाह कर रहे हैं? हाँ, गुनाह इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनको जो इल्म दी जाती है वो सिर्फ किताबी इल्म ही है, उसे अखलाकी तौर पर कोई इल्म नहीं मिला। मदरसों में भी सिर्फ रट्टा मारा, सिर्फ सीखना है उनको, याद करो याद करो याद करो बस। इसीलिए मदरसे के बच्चों को भी देखते हैं तो वो लोग क्या है, छोटे छोटे बच्चे चोरी छुपे अपने क्या है, जैसे ही मदरसा छूट जाता है, मैंने अपने आंखों से देखा कई मदरसों में कि वो चोरी छुपे मोबाइल छुपा के लेके आते हैं, जैसे ही छुट्टी होती है हॉस्टल में रहने वाले बच्चे हमामों में बैठ के फिल्में देखना शुरू कर देते हैं।
और जितनी बदमाशी वो आने के बाद करते हैं ना घरों पे, उतनी बदमाशी फिर वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ने वाला भी नहीं करता। ये हालत है आज हमारी। तो अल्लाह के लिए गौर करना। तो असल में इल्म क्या है, इल्म कहते किसे हैं? इल्म का मतलब होता है जानना, पहचानना। किस चीज को पहचानना? रब को और रसूल को और जिंदगी गुजारने के तरीके को पहचानना, जानना। यह है असल इल्म। असल इल्म क्या है? तुम्हारा रब कौन, तुम्हें किसने पैदा किया, रब कैसा है, रब के बारे में जानना। फिर इसी तरह रसूल कौन, तुम्हारे नबी कौन, नबी क्यों आए, नबी का तरीका क्या है, ये जानना। फिर इसी तरह इस्लाम क्या है, जिंदगी गुजारने का तरीका क्या है, मुझे जिंदगी कैसे गुजारना है, मुझे ये जिंदगी क्यों मिली, फिर इसके बाद वाली जिंदगी में क्या होगा, ये चीजों का जान लेना, यही है असल में इल्म। तो याद रखो, याद रखो, जैसा कि जायद बिन, देखिए दीन और दुनिया में फर्क नहीं है, इसके लिए एक दलील देखिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी सहाबी को ये नहीं कहा कि अय मेरे सहाबी, अय मेरे साथी, तुझे जो है ना सिर्फ दीन का इल्म सीखना है, मेरे पास रहे और कुरान और याद हदीस को याद कर, ये तेरी जिम्मेदारी है। और किसी सहाबी को ये कहा हो कि अब तेरी जिम्मेदारी ये नहीं है कि तू कुरान सीखे और तू हदीस सीखे, बस तू जा और दूसरे जुबानों को सीख, दूसरा इल्म सीख। इस तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डिवाइड नहीं किया, किसी सहाबी को ये काम अलग वो काम अलग नहीं दिया। जहां सहाबा बैठ के कुरान याद करते थे, हदीस याद करते थे, वहीं पर दुनियावी इल्म भी सीखते थे। जैसा कि जायद बिन साबित रजी अल्लाह ताला अन्हु से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आए जायद, तुम इब्रानी और सुरियानी जुबानों को सीख लो, सिखाने की ट्रेनिंग बल्कि भेजे तुम सीखो। क्यों? क्योंकि जब ईसाई आएंगे, यहूदी आएंगे, दूसरे मजाहिब के लोग आएंगे, जो वो लोग बात करते हैं उनकी अपनी जुबान में उनको इस्लामी तालीमात पहुंचाना ये हमारी जिम्मेदारी है। इसलिए ऐ जैद तुम सीखो, क्योंकि हम इस्लाम का पैगाम उनको उनकी अपनी जुबान में पहुंचाएंगे। कुरान का इल्म तो था, दुनिया का इल्म भी सीखने का हुक्म दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। इसी तरह जंगे बदर में जो कैदी पकड़े गए थे मुशरिकीन मक्का के, जो कैदी पकड़े गए थे, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भी क्या हुक्म दिया कि तुम लोग जो तुम्हारे पास इल्म है, वो हमारे जो सहाबा है जो अभी इस्लाम कबूल करके आए, मुसलमान बने, इन लोगों को तुम इल्म सिखाओगे। मक्के के मुशरिक कौन सा इल्म सिखाएंगे, दीन का इल्म तो नहीं है, जाहिर सी बात है वो दुनियावी इल्म ही है। तो याद रखो, इसीलिए दीन और दुनिया के इल्म में शरीयत ने फर्क नहीं किया, हम भी क्या, हम लोगों ने फर्क किया है, ठीक है। तो बहरहाल आज हमारे पास जितना भी इल्म के पीछे, हम दुनियावी इल्म के पीछे दौड़ रहे हैं, थोड़ी देर के लिए सोचना। हम हमारे बच्चियों को पढ़ाते हैं, हमारे बच्चों को पढ़ाते हैं, लेकिन पढ़ाने से पहले क्या उनके कोई मकसद होता है, उनका कोई टारगेट होता है, किस लिए पढ़ रहे हैं? आज ये कॉलेजों में जाके देखे तो बड़ा अफसोस होता है, हजारों की तादाद में लड़कियां निकलती हैं, मुसलमान लड़कियां बुरखा पहनकर कॉलेजों से जब बाहर आती हैं, हजारों की तादाद में होती है, हर एक के पास जो है ना डिग्रियां होती है। इन लड़कियों से अगर पूछे उनके पढ़ने का मकसद क्या है, वो क्यों पढ़ रही है, किसको फायदा पहुंचाना चाह रही, कोई मकसद नहीं है, कोई मकसद नहीं है। हम पढ़ेंगे, हमारे पढ़ने से हम मुसलमान माशरे को कुछ फायदा पहुंचाएंगे, इस मकसद से कोई पढ़ते हैं? हमारी वजह से कुछ लोगों का फायदा हो, भला हो, हम हमारे माशरे को सुधार सके, इस नीयत से कोई पढ़ता है? नहीं, सिर्फ पढ़ता है तो एक मकसद, पहला सिर्फ टाइम पास के लिए भाई। क्या है? कुछ भी नहीं, अभी तो टेंथ हो गया है, अभी तो शादी करना नहीं है, ठीक है, एक दो साल तीन साल चार साल के बाद शादी करना है, तो अभी वो तीन चार साल घर में बैठ के क्या करें, अम्मी हम कॉलेज को जाएंगे, अब्बू हम कॉलेज को जाएंगे, चलो जा बेटा, भेज दिए। अब वो टाइम पास के लिए गए आए, गए आए, पढ़ रहे पढ़ रहे पढ़ रहे, उसकी वजह से उनके ना अखलाक सुधरे, ना वो नमाजी बने, ना दीनदार बने, ना कुछ भी नहीं, कोई मकसद नहीं है इसका। अब उसके बाद चंद साल के बाद शादी होती है, शादी, शोहर, ससुराल, बच्चे, बस उसी तरह जिंदगी पूरी गुजर गई। क्या हुआ फिर ये 25 साल जो पढ़े, 20 साल जो पढ़े, उस पढ़ाई का क्या फायदा हुआ? कुछ भी फायदा नहीं है। हाँ, कुछ लोग पढ़ते हैं, नहीं भाई हम पढ़ेंगे इसलिए क्योंकि हमको भी जॉब करना है। कौन सा जॉब करेंगे जी? सबसे ज्यादा अगर मुसलमान औरत को कोई जॉब याद आता है वो है टीचर।
पैसे मुझे भी कमाना है, बाहर जाएंगे पढ़ाएंगे पैसे कमाएंगे, बस मैं मेरे बच्चे मेरा फ्यूचर सुकून से रहे। अच्छा एक और एक गलत सोच जो माँ बाप देते हैं, ये भी याद रखो ये बिल्कुल गलत है, हमारे बच्चियों को हम पढ़ाएंगे भाई, और बच्चियों को बोलते हुए पढ़ाते, बेटा तुझे मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं कल के दिन तू अपने पैरों पे ठहर सके, अपने पैरों पे ठहर सके। मतलब क्या है कि कल के दिन अगर शोहर से झगड़ा भी हो जाए, जिंदगी में कुछ भी मामला तो हो जाए, क्या भी हो जाए, बेटा तेरा तू जॉब कर लेते हुए अकेली जिंदगी गुजार सकना, किसी की मजबूर नहीं बनना। जब उसको यह गलत सोच दे दिए कि बेटा तेरे को अब किसी की जरूरत नहीं है, तू खुद अपने पैरों पर ठहरना, तो अब जिंदगी बसाएंगी कैसे? अक्सर की बात बोल रहा हूं, सबकी बात नहीं बोल रहा हूं, जिंदगी बस हम गलत ट्रेनिंग ही ऐसी दे दी है कि तुझे शोहर की जरूरत नहीं है, इसका मतलब जॉब है तो बस काफी है तेरे लिए, तू कैसे भी जिंदगी गुजार ले सकती। अल्लाह के लिए गौर करना, कोई इल्म सीखो तो ऐसा सीखो जो हमारे लिए दुनिया में भी कुछ लोगों के लिए फायदेमंद हो सके, और आखिरत हमारी भी बन सके और दूसरों की भी बना सके, कुछ किसी ना किसी तरह माशरे का कुछ फायदा पहुंचा सके। जैसा कि मिसाल के तौर पर ये जिंदगी भी किसी ना किसी तरह खत्म ही हो जाएगी, किसी ना किसी तरह जिंदगी खत्म ही हो जाएगी, क्यों ना इस जिंदगी में ऐसा काम कर ले जो किसी और को भी फायदा दे सके। मिसाल के तौर पर अगर किसी के हाथ में बर्फ हो, अगर बर्फ हाथ में लेके ठहरे वो पिघल ही जाएगा, आप हाथ में जितनी देर पकड़ के रखो छुपा के रखो वो रहेगा नहीं, हाथ में जितनी देर पकड़ेंगे पिघल जाएगा। इसी तरह अगर उसी बर्फ को लेके जाके किसी के पानी के पास, किसी के जग के पास, किसी के और किसी चीज के पास अगर रख दो, कम से कम आपके उस बर्फ से उसका पानी तो ठंडा हो सकता है, किसी को फायदा तो हो सकता है। इसी तरह हमको ये जिंदगी मिली, इस जिंदगी से हम किसका फायदा कर रहे हैं, किसका फायदा हो रहा है? देखा जाए तो असल में ये इल्म जो सीख रहे, चाहे वो दुनिया की इल्म के नाम पर हो या अक्सर दीनी इल्म के नाम पर हो, वो सिर्फ खुद का ही फायदा करने की नीयत से सोच रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इससे फायदा जो होता है वो सिर्फ दुनिया में ही चंद साल का फायदा होता है, मरेंगे तो आखिरत में उसका कुछ भी फायदा नहीं होगा, ऐसा इल्म सीख रहे। तो अल्लाह के लिए गौर करना, इल्म के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा और कुरान में अल्लाह ताला ने क्या कहा, हम इंशाल्लाह एक एक करके हम आयतों को पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह समझ में आएगा। सबसे पहले सूरह फातिर आयत नंबर 28, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलामा। तर्जुमा क्या है इसका, अल्लाह से उसके वही बंदे डरते हैं जो इल्म रखते हैं। अल्लाह से कौन डरता, सिर्फ वही डरता जिसके पास इल्म है। अब आप खुद सोच लेना कौन सा इल्म है तो अल्लाह से डर होता, कॉलेज की बड़ी डिग्री है अल्लाह से डर है नहीं है, इसीलिए वो इंजीनियर भी बनता है तो घोटाला करता है, बड़े बड़े ब्रिज भी बनाने के बाद गिर जाते हैं, बड़े बड़े बिल्डिंगें गिर जाते हैं। इल्म है कौन सा, दुनिया का इल्म है, अल्लाह का डर ही नहीं है तो फिर उस इल्म का क्या फायदा हुआ। अल्लाह के लिए गौर करना, तो अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं अल्लाह से डर सिर्फ वही लोग। अच्छा यहां पर एक बात ये भी याद रख, अल्लाह से डर उन्हीं लोगों को होता है जिनके पास इल्म होता है। तो याद रखो इल्म का मतलब, बहुत सारे लोग अब मदरसों में भी पढ़ते हैं, साल साल लगा देते हैं, लेकिन उनकी भी जिंदगियों में देखे सबसे ज्यादा गलतियां और गुनाहगार भी वही लोग निकलते हैं। हम देखते हैं कुछ ऐसे लोगों को मस्जिदों के इमाम भी होते हैं लेकिन सूदखोर होते हैं, मस्जिदों के इमाम होते हैं, उनके उनके साथ जो मामलात होते हैं, अल्लाहु अकबर, मदरसे से पढ़ के निकलने के बाद इतने फितने खोर वो निकलते हैं अक्सर लोग कि उनके पास जिना भी होता है, उनके पास क्या है, पूड़ियाँ खाना, सिगरेटां पीना, शराब पीना, ये सब चीज़ें होती हैं उनके पास, हलाल हराम की तमीज़ नहीं रहती है। तो याद रखो तो फिर मदरसे में पढ़ाना, और मदरसे के बच्चियां और बच्चे भी आज मदरसे में पढ़ के आए, सो बच्चे और बच्चियां भी भागने भगाने जैसे आमाल पूरे उनकी जिंदगियों में नजर आते हैं। ये सब चीजें क्यों, हाफिज पढ़ाने के लिए भेजा था बेचारा कोई, मेरी बच्ची हाफिज बनेगी, मेरा बच्चा आलिम बनेगा, चंद साल गुजरते ही नहीं वो हाफिज आलिम क्या, वो तो घर को छोड़ के भाग जाने वाला बन रहा, क्यों? असल में इल्म जो अल्लाह से डरना है वो इल्म नहीं आया, सिर्फ किताबियों को पढ़ लिए, रट लिए, रट्टा मार लिए, एग्जाम लिख लिए काफी नहीं है, वो इल्म तुम्हें अल्लाह का डर सिखाए वो है असल इल्म।
तो अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं अल्लाह से सिर्फ वही लोग डरते हैं जिनके पास इल्म है। तो आपके पास इल्म भी है और अगर अल्लाह का डर भी नहीं है तो फिर आपका इल्म आपको कुछ भी फायदा नहीं दिया, बेकार इल्म है फिर। तो याद रखो ये एक चीज। फिर इसी तरह अल्लाह ताला दूसरी आयत में फरमाते हैं सूरह आले इमरान आयत नंबर 18 شهد الله انه لا اله الا هو والملائكه واولو العلم قائما بالقسط۔ ترجمہ کیا ہے؟ اللہ تعالی فرشتے اور اہل علم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ دیکھیں علم والوں کی فضیلت کیا ہے، ایک تو اللہ تعالی گواہی دیتا ہے، دوسرا اللہ کے فرشتے گواہی دیتے ہیں، تیسرا علم والے گواہی دیتے ہیں۔ کس بات کی گواہی دیتے ہیں؟ کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی معبود نہیں ہے، اس بات کی گواہی دیتے ہیں۔ آج جتنے بھی لوگ پوری دنیا میں جہاں بھی شرک ہو رہا ہو، کفر ہو رہا ہو، شرکی اعمال، چاہے مسلمانوں میں چاہے وہ غیر مسلموں میں، اللہ کے علاوہ دوسروں کے سامنے جھکنا، دوسروں کی عبادت کرنا، دوسروں سے مانگنا، یہ جتنی بھی چیزیں ہو رہے ہیں اس کا اصل وجہ، اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ صرف علم کا نہ ہونا، علم کا نہ ہونا۔ یہ بات میں کئی مرتبہ بولتا ہوں۔ آج جتنے بھی لوگ یہ بولتے ہیں نا کہ نہیں جی، اچھا یہاں ایک اور بات یاد ہے، سوچئے جتنے بھی لوگ، ہمارے پاس علم کا معیار کیا ہے؟ علم کا معیار کیا ہے؟ ہم کیا سمجھتے، نہیں ان کو تو داڑھی ہے نا، ان کو تو پگڑی ہے نا، انہیں تو مدرسے میں پڑھے نا، یہ تو ہمارے باپ دادا ہے نا، انہوں تو ایک زمانہ دیکھ کے آئے نا، انہیں تو اتنے دن سے کرتے ہوئے آئے نا، ان کو نہیں معلوم تمہارے کو معلوم۔ تم پرسوں پرسوں جا کے دو چار باتیں کہیں اجتماع میں جا کے سیکھ کیا کہ تم ہمارے کو بولتے، ان سے زیادہ تمہارے کو معلوم ہو گیا کیا؟ پرسوں پرسوں بچیاں ہیں، تم تو چھوٹے بچے ہیں تم ہمارے سامنے کے، تم ہمارے کو سکھاتے؟ یہ باتیں عام ہیں نا ہمارے پاس۔ تو علم کا معیار، علم والا ہم کسے سمجھتے؟ یا تو ہمارے خاندان کا بڑا ہے، تو نہیں وہ بڑا ہے بھائی، اس کے پاس علم ہے، داڑھی پگڑی ہے، ہاتھ میں تسبیح، ارے یو نو علم والے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کے لیے غور کرنا، صرف مدرسے میں چند سال پڑھ لینے سے کوئی علم والا نہیں بن جاتا، یاد رکھو۔ ہاں بنتا ہے، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں مدرسے میں بھی پڑھتے ہیں، ان کو غلط تعلیم مل جاتی ہے، تعلیم ہی غلط ملتی ہے۔ مدرسے میں سات سات سال، آٹھ آٹھ سال پڑھے ہوئے لوگ جب ان سے ہماری بات ہوتی ہے کئی مسائل میں، تو ایسے جواب دے دیتے ہیں کہ نہیں بھائی ایسا ہوا کتے نہ، ایسا ہوا ویسا ہوا، یا نہیں تو 40 دن، 4 مہینے یا کچھ تو بھی دن کہیں پر جا کے آ گئے بھائی دین کی مجلسوں میں، علم والے بن گئے بھائی، داڑھی ٹوپی لگا کے، اب کچھ تو بھی پوچھنا ہے تو ان سے پوچھو، مل صاحب یہ ایسا کی، مل صاحب یہ ویسا کی، یہ صحیح ہے کیا؟ آپ انہوں مرضی میں ایسا بات بول دیتے، ہاں بھائی یہ بھی کرنا جائز، وہ بھی کرنا جائز، ایسا بھی کرے تو ثواب، ویسا بھی کرے تو ثواب۔ جب ان سے پوچھا جاتا بھائی آپ کو کہاں سے ملا یہ علم، کون سی کتاب میں ہے بتاؤ، قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، کہاں ہے بتاؤ، وہ بولتا نہیں نہیں میں فلاں بزرگ سے سنا تھا، بزرگ سے سنا، یہ علم ہو گیا۔ آج ہاتھ نماز کے طریقے کے متعلق، رفو الیدین کے متعلق ہو، یا فاتحہ کے متعلق ہو، یا پھر کیا ہے وہ جاگنے کی راتوں کے متعلق، جتنے بھی مسئلے ہوتے ہیں نا، یہ مدرسے سے نکلے ہوئے 7-7 سال پڑھے ہوئے وہ لڑکے جو ہوتے ہیں مسجدوں میں امامت کرانے کے لیے آتے ہیں، جب ہم ان سے بات کرتے ہیں، ہاں بھائی ہمارے نبی کرے تھے ایسا، لیکن بعد میں بولے نہیں کرنا بول کے، ارے نہیں کرنا بول کے کہاں بول، تیرے کو کہاں سے ملا، کون سی کتاب میں پڑھا، پہلے کرے تھے بعد میں چھوڑ دیے رفو الیدین۔ اللہ کے لیے غور کرنا، بڑا افسوس ہوتا ہے آج۔ علم، علم کس سے پوچھ رہے آپ، علم کس سے معلوم کر رہے آج، علم قرآن اور حدیث کی دلیل جو دیتا ہے اس سے ہے علم حاصل کرنا ہم کو۔ صرف ہمارے خاندان کی بوڑھی عورتیں جن سے ہم مسائل پوچھ کے عمل کرنے لگے، یہ علم نہیں ہوتا پھر۔ صرف داڑھی ٹوپی دیکھ کے ان سے پوچھ لے اور عمل کرنے لگے، یہ علم نہیں ہوتا پھر۔ جس سے بھی پوچھ رہے دلیل پوچھو، دلیل کہاں ہے، یہ دین کا، دین اتنا سستا ہو گیا آج ہمارے پاس، صرف 10 روپے کلو ٹماٹر ملتا ہے، ٹماٹر جب خریدنے جاتے ہیں نا ایک بھی ٹماٹر بغیر نیچے اوپر دیکھے کہ ہم نہیں لیتے، ایک بھی نہیں لیتے۔ داڑھی ٹوپی والا آئے تو بھی نہیں بھائی تمہارے اوپر بہت بھروسہ ہے، تم اچھے ہے، سچے ہے، مرضی میں ایسے دے دو، نہیں بولتے ہم، تیری داڑھی تیری جگہ، تیری ٹوپی تیرے جگہ، لیکن لینے کی چیز دیکھ کے لیں گے،
फिर दीन का मामला ऐसे ही देख के लिए, उससे नहीं लिए, उन्हें जो बोल दिया वो ले लिए, जो तरीका बोल दिया वो तरीका ले लिया, अमल करना शुरू करे, इसलिए हमारा नुकसान है, अल्लाह के लिए गौर करना। तो क्या बोल रहा था इस आयत में, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फरिश्ते और इल्म वाले गवाही देते अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। आज जितने भी शिरकी आमाल हो रहे, जितने भी लोग बोल रहे ना नहीं फलां के पास गए तो भी औलाद होती, फलां भी क्या है मुश्किलों को दूर कर सकता है, बीमारियों को शिफा कर सकता है, इनके पास ये है उनके पास वो है, अगर ऐसा बोलता है तो हकीकत में उसके पास इल्म नहीं है, फिर उसके पास इल्म ही नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला बोलते हैं इस आयत में, अल्लाह का हुक्म है, इल्म वाला क्या बोलता, एक अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं है, ये सिर्फ इल्म वाला बोलता है। अब यहां मैं आपको एक अफसोस के साथ एक बात बोलना चाहता हूं, वो ये है हमारे मुसलमानों की हालत आज इल्म के ताल्लुक से, जैसा मैं हमेशा हर मजलिस में ही बोलता हूं, आज हमको असल में इल्म क्या है वही चीज़ नहीं मालूम है, इसीलिए हम नहीं भाई वो मदरसा क्या, मस्जिद क्या, वो कुरान पढ़ाना क्या है, वो सब छोड़ो, ये सब कोई ज़रूरत नहीं है हमको, हमको तो सिर्फ दुनिया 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 पढ़ाना है, इस तरह दुनिया की डिग्रियां और मालदार बनाना है। आज हमारे बच्चों को बोलते ना, बेटा अच्छा पढ़ोगे तो डिग्री हासिल करोगे, डिग्री मिलेगी, बेटा अच्छा पढ़ोगे तो जॉब मिलेगी, बेटा अच्छा पढ़ोगे तो तनख्वाह मिलेगी, पैसे मिलेंगे, लेकिन कभी ये बोलते हमारे बच्चों को बेटा अच्छा पढ़ोगे तो जन्नत मिलेगी, कोई नहीं बोलता। बेटा ये पढ़ो, कैसी पढ़ाई, जिसके पढ़ने से तुम्हें जन्नत मिल सके, इस पढ़ाई की तरफ कोई ध्यान नहीं देता, ये बात बोलता ही नहीं, हमारे बच्चों को सिखाते ही नहीं हम लोग। इसलिए आज इल्म के मामले में हालतें ऐसी है, शायद हमारे इस स्टेट में तेलंगाना में कम है, ये केसेस कम है, लेकिन हमारे बाजू में ही जो आंध्रा है, आप अगर YouTube निकाल के सर्च करेंगे, कुछ दिन पहले मुझे एक वीडियो एक देखा तो उसके बाद कई वीडियोस देखने को मिले, देखने के बाद इतना अफसोस हुआ, अभी भी मौजूद है। हम सुनते हैं ना क्या कि नहीं भाई फलां जगह इतने लोग इस्लाम में आए, इतने लोग मुसलमान बने, फलां जगह इतने लोग कलमा पढ़े। अफसोस इस बात का भी है कि कलमा जितना पढ़ रहे ना, उससे उसी तरह कई लोग ऐसे हैं जो कलमा पढ़े जो मुसलमान है, इस्लाम छोड़ के दूसरे मजहब में भी जा रहे हैं, कलमा छोड़ के क्यों जा रहे हैं। अभी जो मैंने YouTube में वीडियो देखा, उसमें एक औरत मुसलमान सर पे क्या है वो ओढ़नी भी रखी हुई है और अपने हाथ में बाइबिल पकड़ा हुआ है, स्टेज पे चढ़ के वो बयान दे रही है। कैसा बयान दे रही है, आधा घंटे का बयान है। आज हमारे मुसलमान औरतों को खाली मुसलमान औरत हो या मर्द हो भाई, ठहर के एक अल्लाह के बारे में आधा घंटा बोलो बोले तो नहीं बोल सकते। वो ईसाई बन के ईसाइयत का पैगाम दे रही है, लोगों को बुला रही है बाकायदा, ईसाई बनो, हकीकी माबूद हकीकी खुदा तो वो है जो ईसा अलैहि सलाम है, यहोवा वो लोग अपनी जुबान में बोलते वो है। वो बोलती है कि मैं मुसलमान थी, मुसलमानों के घर में पैदा हुई और मैं 5 टाइम का नमाज भी पढ़ती थी, 5 टाइम की नमाजी थी और मैं खेत में भी जाती थी तो वहां पर भी नमाज पढ़ती थी, मैं अल्लाह को बहुत मानती थी, अल्लाह की इबादत करती थी, रमजान के रोजे रखती थी, सब कुछ करती थी, लेकिन मैं बीमार हो गई और मेरे साथ कुछ गैर मुस्लिम रहते थे और मेरी हरकत ऐसी थी, मतलब मेरे अंदर गैर मुस्लिमों से नफरत थी, मैं उनके ना चर्चों में जाती थी और ना किसी गैर मुस्लिम के किसी और इबादतगाह में जाती थी, मैं उनसे नफरत करती थी और मैं क्या है उनको खरीदने आने देती थी, मैं उनका खाना नहीं खाती थी, दूर दूर रहती थी, ऐसी मुसलमान थी मैं। लेकिन ऐसा हुआ कि एक मर्तबा चर्च को गई थी मैं, किसी ने बुला के लेके गया, खाना बनाना वैसा कुछ तो भी काम था, तो इस तरह मैंने खाना वगैरह उनके लिए बनाया लेकिन मैंने खुद नहीं खाया क्योंकि मेरे को नफरत थी उन लोगों से, मैं दूर बैठी, लेकिन मैं एक बीमारी में मुब्तिला थी। रात को मैंने ख्वाब देखा और मेरे ख्वाब में मेरे वालिद आए जो कि कब की मर चुके थे, मेरे बाप का इंतकाल हो गया, लेकिन वो मेरे ख्वाब में आए और उसके बाद आके वो बोलते हैं कि बेटा देख सही खुदा हकीकी खुदा तो सिर्फ यही है ईसा अलैहिस्सलाम,
तो इनको मान ले, मैं दूर भाग रही थी लेकिन मेरे बाप मुझे पैगाम दे के गए और ईसा अलैहि सलाम मेरे सर पे जो है ना हाथ फेर के गए, मैं जब उठी तो मेरी बीमारी खत्म हो गई और अब मुझे यकीन हो गया कि मैं इतने साल अल्लाह की इबादत करती थी, मैंने बहुत बड़ी गलती की है। आज मालूम हुआ मुझे हकीकी खुदा कौन है, हकीकी माबूद कौन है, ये है ईसा अलैहिस्सलाम जो हकीकी खुदा है। इस तरह वो पैगाम दे रही। मुसलमानों को अब क्या बोलूं मैं, क्या बोलूं मैं, मुसलमान खुद जब ऐसी हरकतें कर रहा, बड़े बड़े पास्टर्स बन रहे मुसलमान, दाढ़ी टोपियों वाले पास्टर्स बन रहे अपने ही करीब के, इस्लाम के खिलाफ बयानात दे रहे हैं। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि उसके पास इल्म नहीं है। अल्लाह ताला ने इस आयत में ऐलान कर दिया, अगर इल्म होता तो वो मर जाता, कट जाता, अल्लाह के अलावा किसी के सामने सजदा नहीं करता, वो गवाही देता अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। उसको असल में इल्म ही नहीं था अल्लाह कौन है, इल्म ही नहीं था, इसलिए कोई आया ख्वाब में बोल दिया वो चले गया, शैतान आया भटकाया चले गए। अगर उसे कुरान और सुन्नत का इल्म होता अल्लाह कौन, अल्लाह कैसा रहता है, अल्लाह की सिफतें क्या है, हमारा दीन क्या है, हमारे नबी कौन है, तो वो ईसाइयत में नहीं जाती। मुसलमानों सोचने की बात है, आज हम दावती काम करते नहीं, इल्म सीखते नहीं, इल्म सिखाते नहीं। अगर दावती काम नहीं करते तो दावती काम करने वालों को सपोर्ट भी नहीं करते, और दावती काम करने वाला अगर खुद से कुछ तो भी कोशिश कर रहा तो उसी की टांग पकड़ के खींचने वाले हमारे, आम लोग भी नहीं, बड़े बड़े फिर नहीं, हमारे पास डिग्रियां हैं, हम इच करना काम, तुम कौन होते, कौन सी डिग्री है तुम्हारे पास, तुम नहीं करना, लोगों को भटकाते हुए फिरते। कुछ दिन पहले तक ये नारा था कि भाई कुरान और सुन्नत की दलील जो देता उससे इल्म लो, कुरान और सुन्नत की दलील के बगैर कोई इल्म नहीं देता, नहीं मिलता था उससे नहीं लेना। अब कुरान और सुन्नत की दलाइल दे के इल्म दे रहे अल्हम्दुलिल्लाह, गांव गांव फिर के, शहर शहर फिर के, ऐसे लोगों के घरों में जाके उनको समझाने के लिए कई दाई अल्हम्दुलिल्लाह काम करते हैं, तो फिर हसद की बिना पर, जलन की बिना पर ये लोग यूट्यूब में आके खुद मशहूर होने के लिए अब जो फेमस हो गया उसके ऊपर उंगली उठाते हुए उसको बदनाम करने की कोशिश करते हैं। नहीं उससे इल्म नहीं लेना, इससे इल्म नहीं लेना, उससे नहीं सीखना, इससे नहीं सीखना, इसके पास मदरसे की डिग्री है क्या, वो आलिम है क्या, इन्हें मदरसे को गया क्या? ठीक है भाई उन्हें मदरसे को नहीं गया, लेकिन तुम मदरसे में पढ़ के क्या कर रहे? ये मुसलमान जो मुर्तद हो रहे कभी गए, इनके हालात देखे, ईसाइयत में क्यों मिल रहे हैं, उनको दावत दिए, उनसे कभी बात करें? ये मुसलमान जो इल्म नहीं रहने की वजह से ईसाइयत में चले जा रहे हैं और दूसरे मजहब में चले जा रहे हैं, उनके घरों तक पहुंच के इल्म कौन पहुंचाना, किसकी जिम्मेदारी है? खुद ना करेंगे ना करने वालों को करने देंगे, सिर्फ अपनी ही मस्जिदों में ठहर के सिर्फ तकरीरें करेंगे, बयानात करेंगे, अपनी मस्जिद में वो आया ही नहीं उसको कैसा इल्म पहुंचेगा, उसको उसके घर के पास जाना पड़ेगा ना। इसलिए हम ऐलान करते हैं, भाई आप बुलाओ हम आएंगे आपके घरों में बैठ के बात करेंगे, इंशाल्लाह हम समझाएंगे, घर घर फिरेंगे, हम हमारे मुसलमानों को सही इल्म क्या है सिखाएंगे। वरना ये फितना सिर्फ वहां का नहीं है, वो आंध्रा का ही नहीं है, हमारे पास भी कई है ऐसे फितने, बस हमको मालूम नहीं है, हम खुशफहमी में है। और वो फितना आज वहां तेजी से फैल रहा होगा, कल हमारे घरों में भी आ सकता, हमारे बच्चों पर भी आ सकता, हमारे बच्चे भी इसी तरह मुर्तद हो जाएंगे फिर, नाउज बिल्ला, अल्लाह ना करे अगर ऐसा हुआ तो, इल्म नहीं देंगे तो हो जाएंगे फिर। कॉलेज में कोई ईसाई दोस्त मिल गया, कोई सहेली मिल गई, अगर वो इसी तरह बुलाई दावत में, उसके फंक्शन में, अब उनके साथ मिलके ये भी खुशियां मना ली, देख लिया अरे बहुत अच्छा है उसका, इसका फ्रेंडशिप हो गया, मोहब्बत हो गई, चले गई। कितने लोग नहीं है ऐसा जो चले जा रहे, मुर्तद हो जा रहे। हैदराबाद के कई मेरे को मैसेजेस आते, कई फोन कॉल्स आते, इतना अफसोस होता, इतना अफसोस होता कि भाई मेरी खाला है ईसाइयत में है, मेरी बहन है ईसाइयत में है, मेरी फला है वो ईसाई, वो क्या है चर्च को जाती है, चर्च को जाते हैं आज, तो उनको कौन सिखाए इल्म? क्या सिर्फ मदरसे की डिग्रियां ले लेके बैठ जाना, फिर अपनी मस्जिदों में तकरीर कर लेने से हर घर तक इल्म पहुंचेगा? नहीं पहुंच सकता। उनको उनके घरों में पहुंचाना, चाहे किसी भी जरिए से पहुंचाना। हाँ अगर किसी की गलती होती है तो उसकी गलती की इस्लाह करना वो अलग चीज़ है,
लेकिन अल्लाह के लिए गौर करो। अगर हमारे बच्चों को इस फितने से बचाना चाहते हो, दीन का इल्म सिखाओ। उसके कई जरिए हो सकते हैं, आप मदरसे की तालीम भी दो, आप स्कूल की तालीम भी दो, घरों में लाइब्रेरी रखो, घरों में अच्छी अच्छी किताबें रखो, खुद माँ बाप भी सिखाओ, उलमा से भी सिखाओ, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन कहाँ है आज? तो अल्लाह के बारे में इल्म, अल्लाह अकेला है इस बात की गवाही, सिर्फ इल्म वाले ही देते हैं। तो बहरहाल उसके बाद एक और आयत सूरह ज़ुमर आयत नंबर 9, अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं इस आयत में कि इल्म वाले और बगैर इल्म वाले दोनों बराबर नहीं हो सकते, इल्म वाले और बगैर इल्म वाले दोनों बराबर नहीं हो सकते। ठीक है, अच्छा हमको मालूम, बिल्कुल, जिसके पास इल्म है उसके आमाल अलग होते हैं, उसका अकीदा अलग होता है, उसकी चाल चलन अलग होती है, उसके अखलाक अलग होते हैं, ठीक है। लेकिन बगैर इल्म के जो लोग होते हैं उनके अंदर कैसे अखलाक होते हैं, कैसी ज़िंदगी वो लोग गुजारते हैं, ये ज़ाहरी तौर पर हमको नज़र आता है। तो बहरहाल तो कैसे अल्लाह ताला सूरा नंबर 42 है, आयत नंबर 52 सूरे शूरा है, अल्लाह ताला इस आयत में क्या फरमाते हैं, इल्म को रोशनी कहा अल्लाह ताला ने, कुरान को रोशनी कहा अल्लाह ताला। कैसे कुरान रोशनी है, देखिए, जिसके पास इल्म आ गया, जिसके पास कुरान की रोशनी आ गई, अब इल्म किसको फायदा दिया किसको फायदा नहीं दिया, ये बड़ी अहम बात मैं बोल रहा हूँ आपको, सुनिए। कुरान को अल्लाह ताला रोशनी कहा, अब किसके पास ये कुरान की रोशनी है, अगर कुरान की रोशनी है, इल्म है, तो उसकी जिंदगी कैसे रहती, सोचिए। जिसके पास इल्म है, इल्म आने के बाद अगर उसकी सोच ना बदले, इल्म आने के बाद अगर उसका रवैया ना बदले, इल्म आने के बाद उसकी दोस्ती और दुश्मनियाँ में तब्दीली ना आए, तो फिर उसके पास कोई इल्म नहीं आया, उसका वो इल्म उसको कुछ भी फायदा नहीं दिया। सोच भी बदलना, रवैया मतलब आदतें बदलना, और इल्म वाला जब इल्म आ गया उसके पास तो उसकी दोस्तियां भी बदलती है, दुश्मनियां भी बदलती है। कैसे? ये तीनों चीजों के लिए मैं एग्जांपल्स देता हूं। देखिए, कुरान की रोशनी, कुरान का इल्म, सही इल्म आने से पहले एक आदमी दरगाहों के पास झुकता था, नजरो न्याज करता था, चादरें चढ़ाता था, जिंदा पीरों के सामने सजदे करता था। नहीं मालूम था उसको, सही इल्म नहीं आया, वो बड़ों से सीखते हुए देखते हुए आया, वही इल्म समझा। लेकिन जब कुरान का इल्म आ गया, कुरान की आयतें सीखा, उसे मालूम हो गया शिर्क क्या है, तौहीद क्या है, अब क्या करेगा, अब उसकी सोच भी बदलेगी, उसकी आदतें भी बदलेंगी, उसकी दोस्ती और दुश्मनी भी बदलेगी, क्या करेगा। वही दरगाह है, वहीं पर चादरें चढ़ाता था, वहीं पर झुकता था, लेकिन अब खुद जाके नहीं झुकता, बल्कि उसकी सोच ऐसे बदलती कि जितने लोग झुक रहे हैं उनको भी वहां से निकालने का दिल करता। ये है इल्म, चीज वही है, रोशनी आ गई तो अलग अलग रोशनी में चीज अलग अलग नजर आती है। वही दरगाह है लेकिन रोशनी आई कुरान की, अब वो चीज पहले झुकने की लगती थी, अब झुकने की नहीं लग रही ना, झुकने वालों को भी वहां से निकालने की लग रही। चीज वही है लेकिन रोशनी की वजह से चीज अलग नजर आती है। जैसा कि ये लाइट की रोशनी है, इसमें चीज अलग नजर आती है। अगर चांद की रोशनी में लेके जाओ तब्दील होती है, ये चीज थोड़ा सा अलग नजर आती है। इसी तरह चिराग सिलगा के अगर वहां पर वो चीज को देखो, चीज अलग नजर आती है, तब्दीली होती है, अलग अलग रोशनी की अलग अलग चीज नजर आती है। इसी तरह एक तो एग्जाम्पल दरगाह का ले लिए, दूसरा एक शराबी था, शराब पीता था, नहीं मालूम था, लेकिन जब इल्म आ गया, कभी कुरान की आयतें पढ़ लिया, सुन लिया, समझ गया, अब कुरान का इल्म आने के बाद वही शराबी, वही सूदखोर था, वही सिगरेट और गुटखे खाता था, वही जिना के अड्डों पे जाता था, अब कुरान की रोशनी जैसे ही आ गई, जिस शराब को अपने हाथों से पकड़ता था, जिस शराब के लिए अपने पैसे खर्च करता था, जिस शराब की बॉटल से अपने होंठों को लगा के पीता था, कुरान का इल्म आने के बाद शराब को हाथों से पकड़ना तो दूर, उसको पैर से भी मारना गवारा नहीं। शराब की शीशी देखेगा तो दूर से चल जाएगा। क्या हुआ भाई, चीज वही है, वही शराब है,
लेकिन अब पीता नहीं, हाथों को हाथों से पकड़ता नहीं, बल्कि उससे दूर भाग रहा। क्यों? क्योंकि कुरान की रोशनी आ गई, इल्म आ गया। इल्म आने से सोच बदली, अमल बदला। पहले रस्में करते थे, रिवाजें करते थे, म्यूजिक सुनते थे, गाने सुनते थे, मजा आता था। फिल्म देखे तो मजा आता था, सीरियल देखे तो, सीरियल के बगैर तो नींद भी नहीं आती थी। उन म्यूजिक उन गानों को सुने बगैर तो दिल बेचैन रहता था। नहीं मालूम था ये सब कुछ हुआ। मालूम होने के बाद, कुरान का इल्म आने के बाद, रोशनी पढ़ने के बाद इस दिल के अंदर अब वही गाना, वही टीवी, वही म्यूजिक जिससे आवाजें निकलती थी म्यूजिक की, अब उस रिमोट से चैनल चेंज करने का दिल नहीं करता, बल्कि उसको या तो घर से निकालने का दिल करता या नहीं तो उसके अंदर उलमा की तकरीरें सुनने का दिल करता है। चीज वही है ना, चीज नहीं बदली, सिर्फ इल्म आया, सोच बदली, अमल बदला। ऐसे आप मिसालें लेते जाओ, कितनी भी मिसालें। हमारे नौजवान, खासतौर से नौजवान लड़के लड़कियां, जितनी भी बुराइयां उनके अंदर है, वो बुराइयां पूरी अगर खत्म होना या खत्म करना हम चाहते हैं तो एक ही फार्मूला, इल्म सिखा दो बस, इल्म सिखा दो बस। अब वो माँ बाप से छुप छुप के सिगरेट नहीं पिएगा, माँ बाप से छुप छुप के पार्कों में नहीं घूमेगी, माँ बाप से छुप छुप के मैसेजेस नहीं करेंगी, गलत अफेयर्स नहीं लगाएंगी। क्यों? अगर इल्म आ गया तो वही जिसमें उसको उन बुराइयों में मजा आता था, अब उसी से नफरत करेगी, वो नफरत करेगा। वो इल्म आया तो फिर सोच बदलेगी, आदत बदलेंगे, दोस्तियां भी बदलेंगी, दुश्मनियां भी बदलेंगी। कैसे? आप जितने दिन दरगाह पे जाते थे, आप लोग जितने दिन फंक्शनों में, रस्मों में, रिवाजों में जाते थे, कितनी दोस्तियां थी, कितनी सहेलियां थी, कितनी आपको चाहने वाली थी। अब आपके पास इल्म आ गया, रोशनी आ गई, कुरान और सुन्नत का हदीस क्या है, नबी की सीरत क्या है, सहाबा की जिंदगियां कैसे थी। नहीं भाई, ये सब रस्म और रिवाज हम छोड़ देंगे, आज के बाद नहीं आएंगे। वही जो आपके दोस्त थे अब क्या बनेंगे? दुश्मन। दोस्तियां दुश्मनी में तब्दील हो सकती, आपके घर वाले आपके खिलाफ हो सकते, आपके रिश्तेदार आपके खिलाफ हो सकते हैं। इल्म आने के बाद अगर सोच भी न बदले, आदत भी न बदले, दोस्ती और दुश्मनी भी न बदले, आप 10 साल भी मदरसे में पढ़ के आए, तो फिर आपका वो मदरसे में पढ़ने वाला तालीम या आपका कॉलेज का वो तालीम, वो इल्म आपको कुछ भी फायदा नहीं दिया। फिर याद रखो, मेरा इल्म मुझे फायदा दिया या नहीं दिया, ये फार्मूला है। अब थोड़ा सा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने को भी याद कीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मक्के के मुशरिकों में शराब आम थी, सूद आम था, जिनाकारियां आम थी। अल्लाह के अलावा माबूदों के सामने, दूसरे मूर्तियों के सामने झुकना उनका तरीक़ा था। खतलो गारत गिरी, एक दूसरे को कत्ल करना, मारम पीटी, चोरियाँ करना, ये सब करते थे। अब अल्लाह ताला सबसे पहले आयत उतारा तो कौन सी उतारा? इकरा। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि चोरी पहले छोड़ो, जिनाकारी पहले छोड़ो, कत्ल करना पहले छोड़ो, कोई बात नहीं, ये सब बुराइयां हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने अगर आयत उतारी तो पहले बोला कि इकरा, पढ़ो, पढ़ो, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो। क्यों? जब ये इल्म तुम हासिल करोगे, ये इल्म, ये रोशनी कुरान की जब तुम्हारे दिलों में उतरेगी, वही बुराइयां, वही चीजें तुम्हें अलग नजर आ जाएंगी। जैसे अब तक मैंने जिक्र किया, सहाबा क्या करे, सहाबा के ऊपर ये मेहनत नहीं हुई कि आए मेरे सहाबी तू शराब छोड़, शराब छोड़, शराब छोड़, बोलने की जरूरत नहीं पड़ी। तू नमाज पढ़, नमाज पढ़, जबरदस्ती बुला बुला के, पकड़ पकड़ के लाने की जरूरत नहीं पड़ी। आज जैसा घर घर जाते हुए भाई अभी ने जाता जाके, नहीं भाई आइए आप जमा, इसमें क्या है, इज्तिमा में आइए, अब वो क्या है, नमाज पढ़िए। अब इनको नमाज को बुलाने के लिए घरों में जाना पड़ता, शर्म करना चाहिए। मुसलमान मुसलमान को नमाज के लिए बुलाना, मुसलमान मुसलमान असल में गैर मुस्लिम को बुलाना था इस्लाम की तरफ। आज इतनी अफसोस है कि मुसलमान को बुलाना पड़ रहा, आओ नमाज पढ़ो, आओ नमाज पढ़ो, आओ नमाज पढ़ो, शराब छोड़ो, शराब छोड़ो, शराब छोड़ो, उसको बोलना पड़ रहा। नहीं, सहाबा को यह बोलना नहीं पड़ा,
शराब छोड़ो बोलना नहीं पड़ा, बार बार सूद छोड़ो कतलगिरी छोड़ो नहीं नहीं बोलना पड़ा, सिर्फ इल्म दे दिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के पास से इल्म आया, अल्लाह के रसूल सुना दिए, जितने भी लोग सुन लिए अल्हम्दुलिल्लाह उनकी जिंदगी में तब्दीली आई। एक मरतबा सुने शराब छोड़ दिए, एक मरतबा सुने पर्दा कर लिए, एक मरतबा सुने सूद छोड़ दिया, हर चीज छोड़ दिए। क्यों? ये इल्म उनको फायदा दिया, ये फायदेमंद इल्म है। 20 साल कॉलेज में पढ़ के भी अगर सोच नहीं बदली, आदतें नहीं बदली, 10 साल मदरसे में पढ़ के भी ना सोच बदली ना आदतें बदली, तो फिर हमारा इल्म हमको कुछ फायदा नहीं दे रहा है, कोई फायदा नहीं हो रहा, याद रखो। तो बहरहाल, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इल्म दिया, वही सहाबा जो इन बुराइयों में मुब्तिला थे पहले, अब सच्चे मुसलमान बन गए, दुनिया के लिए आइडियल और नमूना बन गए। अच्छा, एक और बात, अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी कुरान में किसी चीज को मांगने का अगर हुक्म दिया तो वो सिर्फ इल्म है। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटे नहीं थे, बेटे हुए मर गए, इंतकाल हो गया, लेकिन अल्लाह ताला ने हुक्म नहीं दिया कि तुम बेटे मांगो आए नबी, बेटे मांगो नहीं बोला, आए नबी तुम माल मांगो, माल मांगो, पैसे मांगो नहीं बोले अल्लाह ताला, आए नबी तुम ओहदा मांगो, सीट मांगो, कुर्सी मांगो नहीं बोले। अल्लाह ताला अगर कोई हुक्म दिए तो वो क्या है, वक़ुर रब्ब ज़िदनी इल्मा, ये दुआ कर कि आए मेरे परवरदिगार मेरा इल्म बढ़ा। इल्म बढ़ाने की दुआ मांगो बोल रहे अल्लाह ताला। तो इसलिए क्या मालूम हुआ, इल्म असल चीज है। माल मिले लेकिन इल्म नहीं है तो वो माल बेकार है। बड़े बंगले गाड़ियां मिल गई लेकिन इल्म नहीं है तो बेकार है। दुनिया के ऐशो आराम की जिंदगी गुजार ली है लेकिन बगैर इल्म की ऐसी हालत में मारे तो जहन्नम में चले जाते हैं। इल्म असल है, इल्म जरूरी है। हम इतना इल्म के बारे में बोलते हैं फिर भी आज हमारी हालत ऐसी है। इल्म बोले तो हम बिजी है, हम बिजी है, अपने कामों में बिजी, फंक्शनों में बिजी, घर वालों में बिजी, बच्चों में बिजी, रिश्तेदारों में बिजी, हमारे पास दुनिया के हर काम के लिए टाइम है। अगर नहीं है तो सिर्फ कुरान और सुन्नत का इल्म सीखने का टाइम नहीं है। 20-25 साल कॉलेज में पढ़ाई के लिए हमारे पास टाइम है लेकिन दीन का इल्म, चंद आयतें और चंद हदीसें सीखने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। तो ये इल्म कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं है तो फिर दुनिया भी बेकार हो जाएगी, आखिरत तो बर्बाद हो ही जाएगी, याद रखो। तो बहरहाल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया, एक आयत सीखो। क्या? एक आयत सीखो और उसको दूसरों को सिखाओ और उसके मुताबिक अमल करो। कुरान की एक आयत सीखना और सिखाना और उसके मुताबिक अमल करना, वो 100 रकत नफिल नमाज पढ़ने से अफजल है, इब्ने माजा की रिवायत। थोड़ा सोचो इस हदीस पे गौर करो, 100 रकत नमाज पढ़ने से अफजल सिर्फ एक आयत सीख के अमल करना और दूसरों को सिखाना। कैसे? क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम 100 रकत नमाज पढ़ोगे तो वो सिर्फ तुम्हारे लिए है, आए अबू ज़र 100 रकत नमाज पढ़े तो वो तेरे लिए है, लेकिन अगर एक आयत सीखे दूसरों को सिखाए तो ये हजारों लोगों को जन्नत में जाने का जरिया बन सकता है ना। मैं 100 रकत पढ़ लिया, मेरे को सवाब मिल गया, हो गया। अगर मैं एक आयत सीखा, अगर वो किसी को सिखाया, वो किसी और को सिखाए, वो किसी और को सिखाए, अरे अल्लाह का कलाम है भाई, ये डर अगर किसी के अंदर आ गया, वो उस बुराई को छोड़ दिया, सीधे रास्ते पे आ गया, कितने लोग आ जाएंगे सीधे रास्ते पे? आज कहाँ है सीखना हमारे पास? हमारे घरों में कितनी औरतों को मालूम है, कितने मर्दों को मालूम है जो बड़े बड़े बिजनेसमैन है, करोड़ों के मालिक है, उनको जाके पूछो भाई तुमको कितनी आयतें मालूम है, बोलो है, याद है एक आयत तुम्हें? किसी को समझाने के लिए एक आयत याद है? भाई तावीज उतारो उसको कैसे समझाएंगे? कोई कुरान की आयत याद है? भाई दरगाह के पास झुकना शिर्क है, गुनाह है, बोलने के लिए कोई आयत याद है? बहन बेपर्दा नहीं घूमना, कुरान में अल्लाह का हुक्म है, एक आयत याद है किसी मुसलमान औरत को? कितने लोगों को याद है? भाई सूद हराम है, इतना खतरनाक हराम है, सगी माँ से ज्यादा, जिना करने से भी ज्यादा खतरनाक बड़ा गुनाह है, यह हदीस किसी को याद है? आयत किसी को याद है? एक आयत बोल के कोई एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को दावत दे सकता क्या आज? किसके पास इल्म है? नहीं, मेरे पास डिग्री है,
कौन सी डिग्री है, फलां कॉलेज से, फलां यूनिवर्सिटी से फलां से इतनी डिग्रियां मिली मुझे, इतने तोहफे मिले, इतनी चीजें, सब कुछ है, क्या कर लेंगे? एक मुसलमान से आप नहीं बात कर सकते, गैर मुस्लिम से तो दूर की बात है। तो फिर कौन सा इल्म है आपके पास? हर मुसलमान सोचना इस बात पर, हर मुसलमान गौर करना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक आयत सीखो, सिर्फ एक आयत। अगर आज एक आयत सीखे, आठ दिन के बाद एक और आयत सीखे, और आठ दिन के बाद एक आयत सीखे, कितनी आयतें सीख लेंगे आप? आयत और उसका तर्जुमा सीख लिए, चलते फिरते कितनी बहनों को आप बता सकते? दुकान में जाते जाते कितने लोग मिलते होंगे, उनको आप पैगाम नहीं दे सकते? एक आयत सीख लिए तो उसके बारे में नहीं बोल सकते? एक हदीस सीख लिए तो चलते चलते बसों में, ऑटो में कोई भी मिल जाते, उनको नहीं समझा सकते? अगर हर मुसलमान औरत, हर मुसलमान मर्द, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, पढ़ने वाले, अपने कॉलेज के तालीमात के साथ साथ, वो इल्म के साथ साथ अगर कुरान और सुन्नत का ये इल्म भी हासिल कर लेते, एक हदीस याद कर लेते, एक आयत याद कर लेते, व्हाट्सएप पे सारा दिन वही मैसेज, वो क्या है, शायरियाँ, वो फोटोज, वो तस्वीरें, ये एक दूसरे को शेयर कर लेना, और उसमें इस्लाम के नाम पर झूठे मैसेजेस एक दूसरे को फॉरवर्ड करने से बेहतर, जो आयत आई कम से कम उसी व्हाट्सएप के जरिए से एक आयत दलील के साथ उसे खुद याद कर लेते, फॉरवर्ड नहीं, देखते भी नहीं उसको, अरे आई, चलो इसको यूं क्लिक करो, यूं शेयर करो, फॉरवर्ड करो, खलास। अगर याद कर लेते हम, कितना फायदा होता। सौ रकत नमाज पढ़ने से ज्यादा अफजल, बोल रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल ये है इल्म। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आबिद पर आलिम की फजीलत ऐसी है जैसे मेरी फजीलत उन उस शख्स पर जो तुम में से अदना हो। हदीस सुनिए, पूरी हदीस और क्या है, बेशक अल्लाह, फरिश्ते, आसमान और जमीन की सारी मखलूक, हत्ता के चुंटियां, बिलों में रहने वाली चुंटियां और समंदर में रहने वाली मछलियों तक उस आदमी के लिए दुआए मगफिरत करते रहते हैं जो इल्म सीखता है। हदीस कहाँ है? तिर्मिजी की रिवायत। तो क्या है इसमें? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आबिद पर आलिम की फजीलत। आबिद कौन, आलिम कौन? आबिद बोले तो इबादत करने वाला, खुद ठहरे, नमाज पढ़ रहे, नमाज पढ़ रहे, रोजे रख रहे, रोजे रख रहे, जिक्र कर रहे, तुम आबिद है, इबादत कर ले। आलिम कौन? एक आयत सीखा, एक हदीस सीखा, जितना सीखा उतना लोगों को सिखाने के लिए निकला, वो आलिम है। तो ये आदमी सिखा रहा है, ये सिखाने वाले की फजीलत इतनी ज्यादा है, जो खुद घर में बैठ के नमाज पढ़ रहा, रोजे रख रहा, कितनी ज्यादा फजीलत है। अल्लाह के रसूल और एक आम आदमी, अदना आदमी पर अल्लाह के रसूल की फजीलत कितनी है, वैसी फजीलत बोले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये फजीलत हमको नहीं चाहिए, ये फजीलत हासिल करना नहीं है हमको। हम क्या समझते हैं, औरतें खासतौर से क्या बोलती मालूम है? नहीं, औरत बोले तो सिर्फ घर चलाना, ये सीखे तो बस, ये है औरत का काम, बस घर चलाना, आना, खाना बनाना, शोहर की खिदमत करना, बच्चों के लिए जो भी तरबियत जरूरत की चीजें हैं ये कर लेना। बच्चों की तरबियत भी कहाँ कर रहे भाई आज, बस बच्चों की जो भी ये खिदमत कर लेना, ये काम है औरत का। पढ़ लेना है तो घर में नमाज पढ़ लेना, कुरान पढ़ लेना, बस इतना छह काम। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फजीलत किसके लिए बताए? मर्दों के लिए अलग बताए, औरतों के लिए अलग बताए? इल्म वाली बनो, इल्म वाले बनो, बन के लोगों को सिखाओ, पहुंचाओ इस इल्म को, अल्लाह के लिए गौर करना। फिर इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिर्मिजी की रिवायत है, अल्लाह ताला सरसब्जो शादाब रखे, यानी अल्लाह ताला खुश रखे उसको जो हमसे हदीस सुने और उसे महफूज करे और जैसा है वैसा दूसरों तक पहुंचाए। अल्लाह के रसूल की दुआ है अल्लाह उसे खुश रखे, किसको? जो हदीस सुनता फिर उसको महफूज करता, यानी याद कर लेता, फिर दूसरों तक पहुंचाता, उसके लिए अल्लाह के रसूल की दुआ है। ये दुआ कितने लोगों को मिल रही है आज, कितने मुसलमान हासिल कर रहे हैं इस दुआ को? हदीस सुनो, कहां सुनेंगे? टीवी लगा लिए तो हदीस सुनने आती, या तो पढ़े तो, या नहीं तो इज्तिमा में गए तो हदीस मिलेंगे ना। हदीस सुनो, सुन के उसे याद करो, फिर उसे दूसरों तक पहुंचाओ, पहुंचाओ, बोल रहे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। अब ये क्या, ये हदीस की फजीलत भी सिर्फ मर्दों के खाते में डाल देंगे? मर्द तुम्हें सुनना हदीसें, तुम्हें पहुंचाना, तुम्हें याद कर लेना, औरतें कुछ भी नहीं करते।
हमारे को घर का काम ही बहुत ज्यादा है, औरतों को अंदर ही बिठा दो घर के अंदर, उनको कोई दीन का इल्म मत सिखाओ। नहीं, ये फजीलत औरतों को भी हासिल करना है तो सीखना पड़ेगा, हदीसें याद रखो। फिर इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इल्म के तलाश के लिए किसी रास्ते पर चलता है अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। ये क्या है? सही मुस्लिम की रिवायत है। इल्म के रास्ते पर, जैसा कि अभी आज आप लोग अपने घरों को छोड़े, आप जितनी दूर से आए आप रास्ता तलाश करें, आप दुनिया में जितना ज्यादा चलेंगे इल्म हासिल करने के लिए, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता उतना आसान करेगा। दुनिया में इल्म हासिल करने के लिए जितना चलेंगे, जितनी कोशिश करेंगे, उतना जितनी तकलीफ उठाएंगे, उतना अल्लाह ताला आखिरत में जन्नत में जाने का रास्ता आसान करता, वरना जन्नत का रास्ता सब बड़ा मुश्किल है, बड़ा खतरनाक रास्ता है, वो कांटों वाला रास्ता, मुश्किलात वाला रास्ता। वो रास्ते को अल्लाह ताला आसान कर देते बोल रहे, इसके लिए क्या करना होगा? इल्म सीखना होगा। अब यहाँ पर ये भी याद रखना, सिर्फ मर्दों के लिए ही नहीं है, ये भी औरतों के लिए, सबके लिए है। जन्नत का रास्ता आसान करवा लेना चाह रहे हो तो दुनिया में इल्म हासिल करो। जाते ना कॉलेज के लिए दो दो घंटे भी सफर करके जाते, बसों में ऑटो में बैठकर, क्या है? डिग्री पढ़ना है मेरे को, डिग्री हासिल करना है। अगर दीन का इल्म भी हासिल करने के लिए इतना सफर आप तय करते ना, अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता आसान कर देता, याद रखो। तो बहरहाल अब इल्म की फजीलत में मैं आप लोगों को एक वाकया बताना चाह रहा हूँ, थोड़ा गौर से सुनना, मगर अगर गौर करेंगे समझ में आता, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। कुत्ते को पालना इस्लाम में जायज है क्या? जायज नहीं है। कुत्ते के ताल्लुक से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? एक तो सही मुस्लिम में हदीस है, दूसरी इब्ने माजा में रिवायत है, क्या है? जिस घर में कुत्ता रहता या तस्वीर रहती, उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते। कुत्ता जिस घर में है वहां रहमत के फरिश्ते नहीं आते, ठीक है? पहली हदीस। दूसरी हदीस, कुत्ता जिस बर्तन में मुंह डाले उसे सात मरतबा धोने का हुक्म है, सात मरतबा धोने का, ठीक है? ये दो, मतलब इन दोनों हदीसों से हमें क्या मालूम है? कुत्ता घर में भी नहीं रख सकते, कुत्ता किसी चीज में अगर मुंह डाले तो उसे फिर पाक भी नहीं मानेंगे, उसको एक मरतबा धोने से भी पाक नहीं होता, सात मरतबा धोना पड़ता। अब इल्म की फजीलत देखो, आप लोगों के सामने दूसरी हदीस रखता हूँ। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के ताल्लुक से फरमाते हैं, घरों में कुत्ता तो नहीं पाल सकते, लेकिन शिकारी के लिए कुत्ता पाल सकते, शिकारी कुत्ते रख सकते शिकार के लिए। अब उस कुत्ते के अंदर जिसको शिकार करने के लिए आप पालते रखते, उस शिकार के अंदर इल्म आ जाए, तीन चीजों का इल्म। कौन से तीन चीजों का इल्म? कौन सा? पहला, अगर आप शिकार के लिए छोड़े तो वो कुत्ता भाग पड़े, पहला इल्म ये सिखा दिए अगर तुम कुत्ते को। फिर दूसरी चीज, अगर तुम रुकने के लिए उसे आवाज दिए तो वो रुक जाए। तीसरा, शिकार जो शिकार करता उस जानवर को खुद अपने लिए न खाए, मालिक के लिए लेके आके दे। ये तीन चीजों का इल्म तुम कुत्ते को अगर सिखा दो, वो कुत्ता दांतों से पकड़ के लाए तो जानवर भी तुम्हारे लिए हलाल हो जाता। कुत्ता सिर्फ बर्तन में मुंह डाले तो सात मरतबा धोना पड़ा, लेकिन अब वही कुत्ता शिकार करके किसी को लेके आके दिया तो हलाल क्यों हो गया? हलाल इल्म की फजीलत है, क्योंकि वो कुत्ते को इल्म नहीं है जो मुंह डाला हराम हो गया। उसी कुत्ते को अगर तुम इल्म सिखा दो, ट्रेनिंग दे दो, तीन चीजों की ट्रेनिंग, तुम बोले तो भागना, तुम रुको बोले तो रुकना, वो तुम्हारे लिए लेके आके देना, खुद के लिए ना खाना, ये इल्म अगर आ गया वो कुत्ते का शिकार भी हलाल हो जाता। अल्लाह अकबर, कुत्ते के अंदर इल्म आया तो वो हलाल हो गया। तो इल्म की कितनी बड़ी फजीलत है, अल्लाह के लिए गौर करना। तो बहरहाल एक वाकया भी सुना देता हूँ। सईद बिन मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह, कई मरतबा सुना चुका हूँ इससे पहले भी, बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े आलिम थे सईद बिन मुसय्यिब रहमतुल्लाह अलैह। इनकी एक बेटी थी, वक्त का गवर्नर, बहुत बड़ा मालदार, वक्त का गवर्नर इनके घर पैगाम भेजा रिश्ता देके कि आपकी बेटी से निकाह करना चाहते, आपकी बेटी को हमारे घर की बहू बनाना चाहते हैं हम लोग, क्या आप देने के लिए तैयार हैं? देखिए इल्म वाले भी कैसे होते हैं।
سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ نے انکار کر دیا. اور اس نے کیا آفر دیا تھا معلوم ہے؟ وہ جو گورنر تھا کیا آفر دیا؟ میں تمہاری بیٹی کے مہر میں جو دوں گا نا, تمہاری بیٹی کا وزن کیجئے, ترازو کے ایک پلڑے میں تمہاری بیٹی کو بٹھا دیجئے, دوسری طرف میں سونا چاندی ہیرے جواہرات ڈالتے جاؤں گا, جتنی وزن تمہاری بیٹی کی ہوگی اتنا وزن میں سونا چاندی دوں گا آپ کو. بلا وقت کا گورنر, اللہ کے لیے غور کرنا. انکار کر دیے, لوگوں نے تعجب سے دیکھا, رہے اتنا اچھا پیغام آیا جس پیغام کے لیے ترستے ہیں لوگ. آج تو کیا ہے, خالی نہیں بھائی خالی گھر دیکھے تو ارے اتنا بڑا گھر ہے, اچھے کھاتے پیتے لوگ ہیں, تم ان کو نہیں دیے بچی کو؟ کھاتے پیتے لوگ ہیں نا, کہتے خالی کھاتے پیتے, سب کھاتے پیتے نہیں تو کیا کرتے, گھر دیکھ کے خوش ہو جاتے, بڑا گھر ہے بس, بابا کمائے سے بہت پراپرٹی ہے, دے دو بچی کو, بھلے انہیں بے نمازی مشرک بدعتی کیسا بھی رہا اٹھا کے دے دو. لیکن علم والے ویسے نہیں ہوتے. سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ انکار کر دیا, میں نہیں دے دوں بولے. کچھ دنوں کے بعد وہ جو پڑھاتے تھے نا سامنے جو کلاس میں بچے آتے تھے پڑھنے کے لیے, اس میں سے ایک آدمی نہیں آیا, کچھ دن نہیں آیا, تین چار دن کی چھٹی, آیا نہیں. وہ تین چار دن کے بعد جب کلاس میں آیا, پوچھے کیا ہوا, شاگرد سے پوچھے کہ کیا ہوا تو کیوں نہیں آیا, تو بولا کہ استاد جی میری بیوی کا انتقال ہو گیا, میری بیوی کا انتقال ہو گیا اور میں غریب, وہ بیمار تھی اس کا علاج بھی نہیں کرا سکا اور میرا اور کوئی ہے نہیں, ماں باپ ہے نہیں, ایک ہی بیوی تھی, اس کا بھی انتقال ہو گیا, تو اب اس کو دفنانے کفنانے کے لیے پھر یہ کیا ہے ٹائم لگ گیا, تھوڑا بہت قرض بھی لیا تھا اس لیے محنت مزدوری کر کے وہ قرض بھی ادا کر دے گے, پھر آج آیا میں کلاس میں. اچھا تو اب تمہارا کوئی نہیں ہے؟ ہاں کوئی نہیں ہے. تو بولے کہ پھر میں میری بیٹی سے آپ کا نکاح کرنا چاہتا ہوں, کیا آپ کو آپ راضی ہیں؟ اللہ اکبر. کیا بولے؟ وقت کا گورنر آیا تو انکار کر دیے, اور آج ایک ایسے غریب کو جو کہ علم سیکھ رہا ہے اس کے لیے کوئی مال نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس, اس کو بول رہے کہ میں میری بیٹی کا نکاح کرنا چاہتا ہوں تیرے ساتھ. تو وہ بھی حیران, وہ بھی پریشان, استاد کیا میرے ساتھ مذاق کر رہے؟ بولے مذاق نہیں, اگر تجھے پسند ہے تو بول, نکاح کر کے دے دوں گا. اب وہ شرماتے ہوئے, اب وہ کچھ بھی بول نہیں سکا زبان سے, کیا ہے الفاظ ہی نہیں نکلے. بولا کہ ٹھیک ہے اگر ایسا ہے تو, انکار بھی نہیں کر سکتا میں. فوراً گئے اور بیٹیاں بھی ایسی تھی الحمدللہ, وہ بھی متقی علم والی, باپ کی بات پر انکار نہیں کرنے والی. اجازت لینے کے لیے گئے, بیٹا تیرا رشتہ کر رہا ہوں میں, طے کر رہا ہوں, کیا تجھے پسند ہے؟ وہ بھی ہاں بول دی الحمدللہ. آئے نیچے اترے, گھر میں گئے بیٹی کو پوچھ لیا, آئے وہیں پر بیٹھا تھا, وہی کلاس روم تھا, جتنے لوگ پڑھنے کے لیے آئے تھے انہی لوگوں میں سے دو چار آدمیوں کو بلائے, دو گواہ بنا دیے, وہیں پر نکاح پڑھا دیے, بھیج دیے اس کو. سعید بن مسیب عالم تھے, یہ مسجد نبوی میں درس دیتے ہیں, سعودی میں مسجد نبوی میں درس دینے والے عالم, یہ بہت بڑے عالم. پڑھنے کے لیے کلاس میں آیا, شادی ہو گئی, گھر کو چلے گیا. سوچنے کی بات ہے, اس شادی میں رسم نہیں, منگنی نہیں, رشتہ دار کو بلائے نہیں, کاڑا بانٹے نہیں, بریانی نہیں پکائے, کچھ بھی نہیں. شادی نہیں ہوتی, اس سے صحابہ کی ایسے ہی ہوتی تھی شادیاں, علماء کی اس زمانے کے ایسے ہی ہوتی تھی شادیاں. الحمدللہ ہو گئی شادی, اب وہ چلے گیا, اب وہ بول بھی نہیں سکتا تھا, اب شادی تو ہو گیا, نکاح پڑھا دیے وہیں پر چند لوگوں کو بٹھا کے چلے گئے, بول بھی نہیں سکتا تھا کہ ساتھ میں دلہن کو بھی بھیجے, اکیلا تو چلے گیا, گھر میں بیٹھا, رات ہو گئی, مغرب ہو گئی, اب کیا کروں, گھر میں کھانے کے لیے بھی کچھ بھی نہیں, دروازہ بند کر لیا, رات ہو گئی, بیٹی کو لے کے مصعب سعید بن مصعب رحمۃ اللہ علیہ پہنچے, جا کے دروازہ کھٹکھٹاتے, ڈرنے لگا, کون ہے؟ بولا کہ میں سعید, دروازہ کھولو, کھول دیے, بیٹی کو چھوڑ دیے, خاموش گھر کو واپس آ گئے. اس دن رات کو کھانے کے لیے کھانا کچھ بھی نہیں ہے. اب اس کا وہ جو لڑکا تھا, وہ جو آدمی تھا ابھی جس کا نکاح ہوا, وہ حیران پریشان, اب بیوی کو دوں تو کیا دوں, کم از کم کھانے پینے کی چیز بھی نہیں ہے. اب اس کے شکل کے حرکتوں سے وہ ایمان والی علم والی لڑکی ہے, وہ بھی آج کل کی عورتوں کی طرح وہ شکایتیں شکوے کرنے والی بھی نہیں, وہ بھی سمجھ گئی کہ ٹھیک ہے, مجھے معلوم ہے آپ کے گھر کی حالت کیسی ہے, آج کھانے کے لیے کوئی بات نہیں ہے, پانی پی لیں گے, آرام کریں گے, چلو آج کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. الحمدللہ صبح ہو گئی, پھر ایک دو دن کے بعد کیا ہے, وہ محنت مزدوری کرنے لگا, پھر ایک دو دن کے بعد پھر وہ تیاری کرنے لگا کہ علم سیکھنے کے لیے جانا ہے. جیسے ہی تیاری کر کے نکلا, ہاتھ پکڑ کے روک لیا, کہاں جا رہے؟ تمہارے باپ کے پاس, کیوں؟ علم سیکھنا ہے مجھے.
बोली कि मेरे बाप के पास, हमारे अब्बू के पास जितना इल्म है, मेरे अब्बू ने मुझे सिखा दिया, घर में बैठो मैं तुम्हें सिखाऊंगी वो इल्म। बोल के बोल, ये इल्म वाली लड़कियां कहाँ है आज ऐसा इल्म, ना लड़कियों में है ना लड़कों में है। अच्छा, जब ये सईद बिन मुसैब रहमतुल्लाह अलैह से पूछने वालों ने पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया, वक्त के गवर्नर का रिश्ता इनकार कर दिया और ऐसे गरीब को दे दिए, तो उन्होंने क्या जवाब दिया? एक तो जवाब ये दिया कि मेरी बच्ची कहीं फितने में ना पड़ जाए। कौसा गवर्नर के घर में जाके वो हीरे जवाहरात सोना चांदी महलात नौकर चौकर ये दुनिया की चमक धमक देख के फितने में ना पड़ जाए, मेरी बच्ची दीन से दूर ना हो जाए, एक ये वजह थी, इसलिए मैं गवर्नर के घर में नहीं दिया। दूसरा, मैं कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला के सामने बोलूंगा, ऐ अल्लाह दुनिया में तेरा इल्म को, तेरी रजा के खातिर तेरे इल्म को बुलंद किया मैंने, इल्म के खातिर मैंने यहां पर रिश्ता दे दिया, अल्लाह जो तेरी रजा के लिए दुनिया में मैंने अमल किया, क़यामत के दिन अल्लाह तू मुझे जन्नत में भी वो बुलंदियां अता कर, इसलिए मैं ऐसा अमल किया, क़यामत के दिन मैं बोलूंगा अल्लाह के सामने, अल्लाह मैं मेरी बच्ची को दुनिया वालों को, दुनिया की चमक धमक को, पैसे वाले को देख के नहीं दिया, इल्म को बुलंद करने के लिए एक तालिबे इल्म को दिया, बोल के बोलूंगा। है आज कोई ऐसा? अल्लाह के लिए गौर करना, तब्दीली आती है रोशनी आने से, ऐसी जिंदगियां गुजरती थी। तो बहरहाल आखिरी बात यह है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म देके कि ऐ अली, अगर अल्लाह की कसम तेरे जरिए से एक आदमी को भी हिदायत मिल जाए वो तेरे लिए सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। सुर्ख ऊंट उस जमाने में आज के बड़े बड़े महंगी गाड़ियां, एक्टर क्रिकेटरों के पास जो देखते हैं ना बड़े बड़े गाड़ियां, उससे भी ज्यादा कीमती उस जमाने में सुर्ख ऊंट थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, तेरे जरिए से एक आदमी हिदायत पे, एक आदमी उतना सवाब हमको भी मिलेगा अगर हम एक आदमी को हिदायत पे लाए, किसी को इज्तिमा में लेके आए, किसी को समझाए, किसी को किताब दिए, किसी को बोले, उसकी वजह से अगर एक आदमी भी दरगाह छोड़ दिया, ताबीज छोड़ दिया, कुरान और सुन्नत पे आ गया, सही मनहज पे आ गया, हमारे लिए भी वो फजीलत है, ये सवाब हमको अल्लाह ताला देगा। याद रखो ये काम हम सबको करना है। फिर इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इल्म हासिल किया उलमा के साथ बैठने, बे इल्म लोगों पर रोब डालने और लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए, तो फिर ऐसा आदमी जहन्नम में जाएगा, तिर्मिजी की रिवायत। इल्म हासिल करो लेकिन ये नहीं होना नीयत के नए मेरे भी आलिमा बोलना, मेरे भी इज्जत करना, झुक के सलाम करना, मेरे लिए भी अच्छे अच्छे पकवान पका के खिलाना, मेरी सब ये सोच के अगर इल्म सीखेंगे तो फिर वो इल्म जहन्नम में ले जाएगा, फ़ायदा नहीं देता। इल्म सीखे तो इसलिए सीखना कि मैं लोगों का कुछ फ़ायदा कर सकूँ, लोगों को हिदायत की तरफ बुला सकूँ, ये हमारी क्या है कोशिश होना चाहिए। आखिरी हदीस सही मुस्लिम की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने के बाद भी ये इल्म हमें काम आने वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, मरने के बाद तीन चीज़ों का सवाब मिलता है, एक सदक़ाए जारिया, दूसरा ऐसा इल्म जो उसके बाद भी चलता रहे, तीसरा उसकी औलाद जो उसके लिए दुआ करे। तो हम अगर दुनिया में इल्म सिखाए, किसी को कुरान सिखाए, किसी को दर्स दिए, किसी को हिदायत पिलाए, अब उसके ज़रिए से जितने लोग इल्म सीखेंगे, हम मर भी गए तो उन सब का सवाब अल्लाह ताला हमको देगा इंशाल्लाह। ये है इल्म की फजीलत, ये है आज के दौर में इल्म की ज़रूरत भी। उम्मीद करता हूँ बातें समझ में आ गई होंगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हम सबको सही इल्म सीखने की, कुरान और सुन्नत के मुताबिक अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमा, अल्लाह हम सबको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।